अगर आपका बच्चा या फिर आपके घर का कोई भी सदस्य सर्दी जुकाम खांसी से परेशान है तो मार्केट में जो फेक कफ कोल्ड सिरप आया है उसको यूज करने से बचिए, जिसका नाम है कोल्ड ड्रिप। इसको सरकार ने कई राज्यों में बैन कर दिया है, एमपी, तमिलनाडु, केरला और राजस्थान जैसे राज्यों में इसको बंद कर दिया है, क्योंकि इस सिरप के बहुत सारे साइड इफेक्ट हैं जिससे कई मासूम बच्चों की जानें जा चुकी हैं। अगर गलती से भी आपके बच्चा इसे यूज कर लिया या फिर अपने बच्चों को इसे पिला दिया है तो तुरंत के तुरंत इस सिरप को फेंकिए और अच्छे से अच्छे डॉक्टर से जाके दिखाइए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। ठीक।